Subscribe and press the bell icon on the YouTube app to never miss an update. हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको कंप्यूटर असेंबल करके दिखाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे हमारा डीवीडी ड्राइव लगा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर आप हार्ड डिस्क लगाएंगे। यहाँ पर हम हार्ड डिस्क लेंगे, इसको हम तो यहाँ पर इसका स्क्रू लगेगा, देख सकते हैं इसका। तो इसको आप इसी तरह से लगाएंगे। तो इसका अंदर ये स्क्रू लगेगा। तो चलिए इनको हम, तो यहाँ पर देख सकते हैं इस चारों पे स्क्रू लगाना पड़ेगा आपको। तो इसी तरह से आप फिट कीजिएगा। जो यहाँ पे छेद दिखाई दे रहा है, तो इस पे हम स्क्रू लगा के इसको टाइट कर देंगे। उसके बाद आप चाहे तो आर भी यहाँ पे एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लगा सकते हैं इसका साइड पर। उसके बाद आप SMBS लगाएंगे। तो इसी तरह से आप SMBS को फिट करेंगे।
तो इसको साटा केबल कहते हैं। इस केबल को यहाँ पर आप हार्ड डिस्क में कनेक्ट करेंगे। उसके बाद आप नेक्स्ट केबल जो है आप साटा केबल यानी मदरबोर्ड में आप कनेक्ट करेंगे। उसके बाद आप फ्रंट पैनल को कनेक्ट करेंगे। तो फ्रंट पैनल किस तरह से आप कनेक्ट करेंगे उसका वीडियो हम पहले बना के रखा हूँ, जिस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो उससे पहले हम यहाँ पर ऑडियो एंड यूएसबी केबल को कनेक्ट कर लेते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑडियो एक केबल है, तो इसका आप पिन देखकर यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। तो इसको हम यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद यूएसबी केबल को कनेक्ट करेंगे। तो इसका पिन देख के आप यहाँ पे ऐड करेंगे, ठीक। तो इसके बाद हम फ्रंट पैनल को कनेक्ट करेंगे।